एक गरीब किसान के पास एक विशाल मुर्गी और कबूतर था। मुर्गी हजारों अंडे देती, लेकिन कबूतर बस उड़ता रहता। वह अंडे नहीं देता था। मुर्गी आए दिन कबूतर को ताना मारती, मैं किसान के काम की हूँ, तुम किसी काम के नहीं हो। कुछ समय बाद गांव में सूखा पड़ा। मुर्गी अंडे देना बंद कर दी, तो कबूतर उड़कर पास के गांव से मदद लाए। गांव वालों ने आकर किसान की मदद की। किसान ठीक हुआ और बोला, संकट में असली मदद कबूतर ने की। हमें किसी को कम नहीं समझना चाहिए। अब मुर्गी शर्मिंदा थी और कबूतर रो रहा है। क्योंकि आपने इतनी अच्छी कहानी के लिए भी लाइक और सब्सक्राइब